हेलो गाइस, आज हमारी गाड़ी का ऑपरेशन हो रहा है। तो इस सामान वगैरह सारा आ चुका है। फिलहाल तो हीरो को खोल रहे हैं, पर उसके बाद हमारी गाड़ी का नंबर लगेगा। बिल्कुल ऑपरेशन कर दिया गाड़ी का आज हमारे भाई साहब बड़े बड़े, और ये हमारे भाई साहब भी आ गए। और बाकी काम ने रेडियम किन से करवाना है अभी। क्योंकि इन गाड़ियों के जो लॉक होते हैं ना, वो ही कामयाब होने चाहिए। तो गाइस, हमारा जो ये वाइजर का टापा फिट हो रहा है, आधा काम तो हो चुका है। हमारे दलजीत भाई काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। देखो, ये देखिए, लाइट वाइट फिट हो गई है सारी। गाइस, अब आज पैदल पहुंचे घर हम लोग। तो सुबह फिर मिलते हैं, दिखाते हैं गाड़ी की कंडीशन क्या और